وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم درود شریف پڑھو وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم
صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعَيَا خَالَ يَا بُنَيَّا إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى خَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ ان هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الاخرين سلام على ابراهيم كذلك نزل المحسنين صدق الله مولانا معزز ومحترم ناظرین برادران طریقت آمیریو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پہ بے انتہا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں نبی کریم آخائے نامدار باعث کون و مکان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور امتی کہلانے کا فخر عطا فرمایا اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں ان کا دیوانہ بنایا امتی بنایا مسلمان بنایا پھر اس کے محبوب کا دیوانہ بنایا یہ بھی اللہ کا ایک خاص کرم ہے کہ عطا جس کا خود شیدا ہے اس کا ہمیں دیوانہ کیا وہ جس کو چاہتا ہے اس کو ہمیں اس کا دیوانہ بنا دیا کیا کرم ہے اللہ کا ساری مخلوق میں ان سے اچھا اللہ کو کوئی اللہ کے نزدیک کوئی نہیں ساری مخلوق انسانوں میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک فرشتوں میں تمام ملائکہ جتنی دنیا ہے 18,000 عالم اللہ نے جو بھی پیدا کیا اس میں سب سے زیادہ اگر محبوب کوئی ہے عشق نبوی کیوں نہ ہو ایمان میں داخل عشق نبوی کیوں نہ ہو ایمان میں داخل اللہ تعالی بھی ہے شہدائے محمد اللہ تعالی بھی ہے شہدائے محمد توصیف سے برتر رخے زیبائے محمد توصیف سے برتر رخے
ज़ेबाए मोहम्मद तारीफ से बाला खदे रानाए मोहम्मद मोहम्मद अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना। ये चार हरफी नाम जब सुनते हैं दुरूद शरीफ पढ़िएगा, वरना बड़ी वही दें आई इसके ताल्लुक से। हुजूर ने फरमाया मैं उसकी शफात नहीं करूँगा जो मेरा चार हरफी नाम सुने और मुझ पर दरूद ना पड़े। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना। तौसीफ से बरतर रुके ज़ेबाए मोहम्मद तारीफ से बाला रुके वालाए मोहम्मद। ये शेर जो है अब्बा बहुत पसंद करते हैं। इससे पहले एक शेर आपका, कामिल साहब का कोई कलाम जब पढ़ने लगते हैं तो कोई शेर छोड़ने को जी नहीं चाहता। आहा, कहता है अदब सर से चलो सुए मदीना, कहता है अदब सर से चलो सुए मदीना। अदब कहता है कि सर से चल, पैर से मत चल, मदीने की जानिब जा रहा है तो सर से चल। कहता है अदब सर से चलो सुए मदीना, आते हैं नजर नक्श कफे पाए मोहम्मद। कमली वाले के फुटप्रिंट नजर आ रहे हैं, अरे सर से चलने की जगह है। आहा, मदीने की आह हरम की जमीन और कदम रख के चलना। सरकार सैयदना आला हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं हरम की जमीन और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका है जाने वाले, यहां तो सर रखना है दीवाने, कदम रखता क्या है। मैं अपने भाइयों से कहता हूं जब भी कोई मदीना नगरी जाता है, आका की नगरी को जाता है, तो मैं कहता हूं कि भाई अबे फर्ज है, सुन्नत है, नहीं मेरे पास सब कुछ है, मेरे पास मेरा ईमान है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं कहता हूं अगर देख हो सकता है तो बगैर चप्पल के चल, वो चप्पल पहनने की जगह नहीं, वहां तो सर रखने की जगह है। तो मेरे आका इमाम अहमद रज़ा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हरम की जमीन और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका है जाने वाले, यहाँ तो सर रखने की जगह है। आहा, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद। जरा पर्दा खींच डालो सामने का। आहा, कहता है अदब सर से चलो सुए मदीना, आते हैं नजर नक्श कफे पाए मोहम्मद। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना। ये शेर मेरा बग बहुत पसंद था। आहा, कामिल से कोई काश दमे नजाये कह दे, कामिल से कोई, कामिल से जो है कोई सकरात के वक्त पे, आखिरी वक्त पे जब जान उखड़ रही होगी उसकी, क्योंकि मेरे अब्बा का ईमान था ये, हमेशा इनका कहना था कि जब तक गुलाम रसूल, उस वक्त तक गुलाम रसूल की रूह कब्ज नहीं की जा सकती जब तक आखा का दीदार ना हो जाए, जब तक कमली वाला नहीं आएगा उनका गुलाम मरने वाला नहीं है। और फरमाते थे कि जो है सरकार जब भी आएंगे बालिंग पे आएंगे, यानी सराहने आएंगे, पाइंती नहीं आएंगे, जब लेटते ना हम तो एक पाइन होता है बाल पाँव की तरफ, एक बालिन होता है सराहने, तो मेरे आखा पाइन आप वहाँ तशरीफ नहीं लाते हैं, सराहने पे आते हैं और अपना शेख जो है आइन की तरफ आता है तो उस आईने में दीदार होता है। और मेरे आका की हाजिरी जो है सराहने होती है, उनके गुलाम की जब रूह जाती है तो वो आ जाते हैं, वो आ जाते हैं। आहा, रो रो के पुकारा उन्हें वो रहमत आलम, रो रो के पुकारा उन्हें वो रहमत आलम, क्या हो गया कहते हुए खुदाए मोहम्मद। अल्लाहुम्म सल्ली अला, क्या हो गया कहते हुए खुदाए मोहम्मद, जाएगी ये जान उनके कदम पर ही यकीनन,
जाएगी ये जान। आशिक जो अपनी जान ऐसे ही नहीं देता है, और आशिक की जान ऐसे लेते भी नहीं है वो। आशिक की जान जाएगी ये जान उनके कदम पर ही यकीनन, हूँ मुंतजीरे नक्शे कफे पाए मोहम्मद। तो कामिल साहब कहते हैं कि जो है कहता है अदब सर से चलो सूए मदीना, आते हैं नजर नक्शे कफे पाए मोहम्मद। कामिल से कोई काश दमे नजा ये कह दे, बाली पे तेरी तेरे लिए आए मोहम्मद। अल्लाह करे कि हम तमाम की मौत इसी तरह हो, मेरे तमाम पीर भाइयों की मौत, मेरे तमाम चाहने वालों की मौत, मेरे तमाम चहीतों की मौत, मेरी तमाम पीर बहनों की मौत ऐसी ही हो, इसी अदा में हो कि कमली वाला सामने रहे, कमली वाले का गुलाम, कमली वाले की बांदी आका को देखते हुए मौत को अपने गले लगाए, मौत को अपने गले लगाए, मौत से भागे नहीं, मौत से भागे नहीं। वो तो ये देखेगा अरे ये मिलने वाला है, ये मिलने वाला है। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु का जब विसाल हो रहा था तो आपके अहलिया, आपके बच्चे, आपके जो है रिश्तेदार, आपके अतराफ, आपके जो है बाजू में पहलू में बैठे हुए थे, घेरे हुए थे और रो रहे थे, रोते हुए कह रहे थे अफसोस अफसोस। तो आपने कहा चुप, क्या बकती हो, कैसा बकवास है, कहाँ का अफसोस है, क्यों अफसोस कहते हो? कहा कि नहीं, अब क्यों क्यों अफसोस कहते हैं, क्या बात है? नहीं आप मर जा रहे ना, अरे अरे अब तो जो है मुबारक बोलो, मरहबा बोलो, खुशखबरी सुनाओ, अब तो यहाँ मजे लेने की बात है, वाह शौका बोलो, यहाँ तो मजे की बात है, क्योंकि अब मैं कमली वाले से मिलने वाला हूँ। आहा लहद में आखा की दीद होगी, मैं घर से बन के निकल रहा हूँ, लहद में लहद में आका की दीद होगी, मैं बन के घर से निकल रहा हूँ, मेरे अजीजो ये रोना कैसा मकाम ही तो बदल रहा, अरे लहद में आका की दीद होगी। अगर इस पे ईमान नहीं लाया तो बेईमान है वो। बराबर हर एक के खबर में जाएंगे, उनका दुश्मन है भी तो जाएंगे, अरे दोस्त है तो भी जाएंगे, दोस्त के बल्ले बल्ले होंगे, दुश्मन की जो है खिस्मत में बर्बादियां होंगी, और कुछ नहीं होगा, वो तो जाएंगे जाएंगे बराबर। जब वो जाएंगे तो पूछा जाएगा इनके ताल्लुक से, कहता है सवाल है ना खबर का, अल्लाह कौन है, अल्लाह कौन, दीन क्या, और फिर पूछेंगे इनके ताल्लुक से तुम क्या बोलते थे, इनके ताल्लुक से क्या बोलते थे। हर एक के खबर में वो आएंगे, सूरत लाएंगे, तस्वीर लाएंगे, लाएंगे, हम तो कहते हैं वो आएंगे, लहद में आका की दीद होगी, मैं बन के घर से निकल। अरे आशिक की मौत तो ऐसी होती है भाई, गुलाम रसूल की मौत जो है रोने की नहीं होती है, गुलाम रसूल की मौत रोने की मौत नहीं होती है, उसकी मौत पे रोया नहीं जाता है, बल्कि मजे लिए जाते हैं, मौत पे नहीं रोते, क्या कहां से रोते, अल मौत जसरुन, मौत पुल है मियां, मौत ब्रिज है, ये हबीब से हबीब को मिलाने का, हबीब से हबीब मिल रहा है तो रोने की बात कहां से है, समझ में आया। लहुमुल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, गुलाम रसूल के लिए अल्लाह फरमाता है यहां भी खुशियां वहां भी खुशियां, उसको उसकी खुशी दस्ती गए भैया, उसकी खुशी जो है मुनखते नहीं होती, उसकी खुशी डिस्कनेक्ट नहीं होती, कटती नहीं,
उसी चलती रहती है सारी ज़िंदगी खुशी, फिर उसके बाद मौत में भी खुशी, खबर में भी खुशी, हशर में भी खुशी, सब मज़े ही मज़े, खबर में भी मज़े वहाँ दीदार, हशर में क्या होगा दीवाना कहता है। सुनते हैं कि महशर में बस उनकी रसाई है। अरे हम सुनते हैं भाई कि जो है कमली वाला का ही सब कुछ चलता है। वो कैसा चलता? कमली वाले के नवासे जन्नत के जो है सरदार, कमली वाले का नहीं चलेगा। ईमान है कि नहीं है बेईमान? कमली वाले के नवासे, कमली वाले तो नहीं, उनका तो मकाम ही कुछ बुलंद है। उनके नवासों को यहां का सरदार बना दिया, सारे जवानों का सरदार। और जवानों का सरदार बोले ना, बूढ़े जन्नत में हते ही नहीं ना। सारे जन्नतियों का सरदार, जन्नत में कोई बूढ़ा नहीं रहेगा। तो सारे जवानों का सरदार कौन? उनके नवासे। हुसैन मिन्नी वाना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे और मैं हुसैन से हूं। वाह, जन्नत के सरदार इनके नवासे, आपके नवासे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। जन्नत की खातून कौन? आपकी दुख्तर पाक, खातून जन्नत। समझ में आया? तो अर्जे कर रहा था, सुनते हैं कि महशर में, गुलाम रसूल का मजा देखो, यहां भी मजे में ही है वो, है कि नहीं है? है या नहीं है? अगर शक किया तो बेबर्बाद, तू ही बर्बाद, मजे ही मजे। वालमु अन्ना फीकुम रसूलुल्लाह, ये मस्ती में रह कि तेरे अंदर अल्लाह का रसूल है, तुम्हारे अंदर अल्लाह का रसूल है। यहां भी मजे। और मर रहा है बाली पे तेरी, तेरे लिए आए मोहम्मद, वहां भी मजे। खबर में जा रहा है, वहां भी तशरीफ ला रहे हैं। अब हशर में उठेंगे तो कहा के, सुनते हैं कि महशर में बस उनकी रसाई है, जब उनकी रसाई है तब अपनी बनाई है घर उन, जब उनकी रसाई है उनका चलता है बोले तो पूरा हमारा ही मामला है जी, मजे हमारे ही है क्योंकि वो हमारा आका है। तो खैर जिक्र रहा था कि अल्लाह का एहसान कि अल्लाह ने हमें उनका गुलाम बनाया। ये इस निस्बत पे, इस गुलामी पे जितना भी फख्र किया जाए कम है। लिहाजा मैं आज आपके सामने दो चार आयतें कुरान पाक की मुबारक आयतें आपके सामने पढ़ने की कोशिश करता हूँ कि दुआ कीजिए कि सही पढ़ लूँ, और फिर इसका जो कुछ मैंने समझा है इसका माना आपके सामने रख दूँ, अल्लाह करे कि वो सही हो, वरना आपको इजाज़त है कि आप उसकी इसलाह कर दें। मैं सबक सिखाने के लिए नहीं बैठा हूँ, ना मैं उस्ताद हूँ। कुछ दीवानी बातें हैं जो दीवाना समझता है, और वो दीवानी बातें कहता हूँ, आप सुन लें और इसलाह की जब ज़रूरत हो तो बराबर इसलाह कीजिए, बराबर इसलाह कीजिए। मगर बोलते हैं ना, साफ करो, साफ हाथ से साफ करो। गंदा हाथ ला के साफ करेंगे तो उस हाथ को हम जो है काट के फेंक देंगे। समझ में आया? इसी तरह इसलाह करो, इखलास के साथ इसलाह करो, वाकई हमदर्दी के साथ करो, आपकी जूतियां मैं सर पे रखने तैयार। अगर शरारत से करोगे तो जैसे गंदा हाथ आता है ना, हसद से, शरारत से, बग़्ज़ से, समझ में आया, रियाकारी से, इन चीज़ों के साथ टकराओगे उस हाथ को हम बहुत दूर जो है उसे वो ये होता ना होल्डर, उससे पकड़ के दूर फेंक देंगे हम, वो नहीं। इसके सिवा इखलास के साथ कीजिए, आप इसलाह कीजिए, आपकी जूतियाँ मैं सर पे रखने तैयार। मैं जाहिल आदमी, जो भी दीवानी बातें हैं ना, जाहिल नहीं तो बोलो क्यों, नहीं ऐसा हुक्म नहीं दिया है ना, जो भी समझो बोलो। मैं तो इसलाह के लिए बोल रहा हूँ, मैं ये नहीं सिखा रहा हूँ कि ऐसे बन जाओ। खैर, तो अर्ज़ कर रहा था कि चंद आयतें हैं कुरान मजीद में, ये क़ुरबानी के ताल्लुक से बहुत सी आयतें। एक आयत है वलबुदना जालना लकुम मिन शाइर अल्लाह, फिर एक मकाम पे फरमाया नहीं अनाल अल्लाह लहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, ये भी एक आयत है।
मगर मैं चंद आयतें जो पढ़ लिया, मैं समझा कि यह आयत में बहुत, मैं जो भी समझा हूँ, जो भी मेरे जहन में है, ये बातें इसकी एक अजीब शान है, उसमें एक निराली शान। कुर्बानी बता रहे हैं वहाँ, कुर्बानी का तरीक़ा बता रहे हैं, कुर्बान होने वाले जानवर के ताल्लुक से बताया जा रहा है, वहाँ जानवर का मकाम बढ़ जा रहा है। वलबुदना जालना लकुम मिन शाइरल्लाह, ऊँट जो अल्लाह की राह में कुर्बानी देते हैं, समझ में, तो ये जो है शाइरल्लाह बन जाते हैं। अल्लाह के वास्ते कुर्बान होते ही, अल्लाह की कुर्बानी बोलते ही वो शाइरल्लाह, उसकी ताजीम करना, आपको उसका एहतराम करना, सब कुछ पर जानवर ही से ही। अरे कल तक ऊँट था, ऊँट अफजल नहीं है, वो किसी से नस्बत जब हो जाती है तो अफजल बन जाता है। काबतुल्ला की इमारत अफजल नहीं है, मगर जब नस्बत हो जाती है तो काबा हमें सर सजदे उधर करते हैं, अल्लाह से जब नस्बत हुई। यही कागज था, आप उसके बंडल पे ऊपर बैठ के आ रहे थे 500 रिम, मगर जब अल्लाह का कलाम उस पर लिख दिया गया, अन्नज़रु इलल मुसफ़ी इबादा, इसको देखना भी इबादत बन जाए, कागज ही है ना। जब निस्बत किसी से हो जाती है तो कुछ बन जाता है, वह सबके जैसा नहीं रहता है, सबसे अलग हो जाता है। जिसको अल्लाह का अपना महबूब बना सकता, मिसलुकुम कहते हैं, हमारा गोश नहीं पहुंचता, खून नहीं पहुंचता। ये जाहिलियत के दौर में, अय्याम जाहिलियत, जब हुजूर के तशरीफ लाने से पहले एक काफिर लोग जो है कुर्बानी का हुक्म दिया, तो ये भी है आयत। मगर ये आयतों में जो है कुछ, मैं कहा कि आज इस पर कुछ, इसमें एक वाकया है, 5-6 आयतें हैं, मगर क़यामत तक के लिए इसके अंदर जो है एक कुछ सामान है। एक आशिकों का खेल है, अपने महबूबीन की सवाने है लगी है, और मिसलुकुम मिसलुकुम जो कहते हैं ना, इन आयतों में उसकी जो है नफी हो जाती है, जो तुम कहते हो उसकी, जो तुम जैसे समझ के कहते हैं ना, मिसलुकुम की नफी। कुरान में जो है बिल्कुल मिसलुकुम है, अना बशरुम मिसलुकुम, वो बशर बचर में, हम कुरान के अगर नफी है, कोई इनकार करेगा तो काफिर हो जाएगा। मगर तुम अपने गंदे जहन में जो रखकर जो है उनकी मिसल बनना चाहते हो, उसकी नफी हो जाती है। सिर्फ ये आयतें पढ़ लो, परवरदिगार फरमाते हैं फलम्मा बलगा माउसाया, जब वो चलने फिरने के लायक हो गया, और उसके हाथ बटाने के लायक हो गया, उसके साथ काम करने के लायक हो गया। कौन ये आप सूरह पढ़ेंगे तो जो पूरा तफसील मिल जाएगी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, अल्लाह के एक पैगंबर, और पैगंबर के साथ जो है आपका खिताब क्या है, मूसा सफ़ीउल्लाह, मूसा जगह जो है मुसलमानों को काम लेने वालों को की बारिश हो रही थी, दौर चल रहा था कि जो भी होंगे उनको मार दो, उसमें से मौला ने बचाया, जिसको अल्लाह को कौन चखे, प्यारा पहरा देने वाला मान बस दुनिया में लाने गया। मैं जब डूबने वालों को नहीं पसंद करता, चौदहवीं रात हजरत इब्राहिम ये बजे गए 12 के बाद औंधे होते थे, उन्होंने कोई चीज पहुंचे बादे कमाल तो आखिर जरूरी है उसको। वाकया आपका 10-15 मिनट में तो बयान नहीं किया जा सकता, तो तवील। आपने बुतों को तोड़ा, लोगों ने पूछा किसने तोड़ा, आपने जवाब दिया इनके इसके बड़े ने तोड़ा, इसको इस बड़े ने तोड़ा, जो बड़े तोड़ा वो झूठ कभी नहीं हो सकता, समझ में आया। कबीर उस्ताद बैठे हैं, बोले इसका कबीर तोड़ा, इसका कबीर तोड़ा, बड़ा तोड़ा, वो कौन बड़ा तोड़ा, बड़ा टूट के पड़ा हुआ है, ये खैर उसके हाथ में दे दिए, ये रख के हाथ में, वो गुरुज उसके हाथ में दे के बोले बैठ जाओ तुम,
तो बोले पूछो उनसे। काफिर आके पूछे किसने हमारे खुदाओं को तोड़ा। दावत को बुलाया, क्या कहा आओ जाएंगे कहीं मेला करने के लिए। आपने कहा कि जो है मैं बीमार हूँ। फनजरा फिन नजूम, और आपने जो है नजूम में देखा, उस वक्त में नजूम था, नजूम को देखा जाता था। अब जो है मेरे आखा आने के बाद सारा कैलकुलेशन बर्बाद हो गया, वरना नजूम से जो है बोलते आए दिन वो होगा वो होगा, अब भी चलता है ना वो देख के बताना तारीख वगैरह, मगर ये जब आए तो सब कुछ बर्बाद हो गया। समझ में आया? तो नजूम नहीं चलता उसके बाद, कैलकुलेशन ख़राब, खैर वक्त नहीं हो। तो भी आपने कहा कि मैं उस दिन बीमार हूँ, तो चाहो एक्सक्यूज मी चले गए। जाने के बाद आप एक काम कर दिए, क्या काम किए, सारे बुतों को तोड़ दिया, और उसका डंडा जो है जिससे तोड़ा था आपने हथौड़ा, वो एक बुत के हाथ में दे दिया। कौन? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। दे के जो उसको बिठा दिया, कहा कि बैठ जाओ, ये बैठा हुआ है। लोग आए, शैतान जाके बोल दिया वो मैदान में, जाओ जाओ तुम्हारे खुदाओं को तोड़ा जा रहा है। कैसे खुदा हैं देखो, जो टूटते हैं फूटते हैं। आह सदके जाएं मेरे आखा के, हमको ऐसा खुदा उन्होंने दिया, ला यमूत ला यजूल वला यफूत, ऐसे खुदा को हमने उनसे पाया, ऐसे खुदा को हमने उनसे पाया। तो खैर अर्ज़ कर रहा था, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब जा पर पूछा किसने मारा, तुम पूछो बड़े से, वो कैसा बोलेगा, फिर बिना बोल नहीं सकता है तो तुम्हारी किस्मत कैसे खोलेगा, उसको खुदा क्यों मानते हो। खैर तो फिर उन्होंने कहा कि अब चलता नहीं है, इसको जला दो। आग डाली, आग में डाल दिया। किसको? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, खलीलुल्लाह को। वो मौला ने जो है उस आग को गुलजार बना दिया। आप वाकयात जानते हैं। फिर उसके बाद आगे बढ़ते गए, नारे नमरूद से निकले, और हज़रत सारा से आपने शादी की, आपको साथ लेके आ रहे हैं। तो रास्ते में हज़रत सारा ने एक गिफ्ट दिया आपको, एक तोहफ़ा पेश किया। काहे का? हज़रत हाजिरा का। वो हुआ ऐसे कि जो है आप रास्ते से आ रहे हैं, उसकी एक बुरी आदत थी कि जो भी हसीन औरत नज़र आती उसको खींच लेता और उससे मुंह काला करता था। सलाम हजरत खूबसूरत थी आप, तो आप हमारी घोड़े की गाड़ी में जो जा रही है औरत हैं, तो उसने कहा उसको भी ले आओ। आप उसको हाथ लगाना चाहते हैं, हजरत सारा को इस बादशाह हाथ लगाना चाहता है, तो सारा बदन चल हो गया। तो मौला नहीं करता, मौला नहीं करता कि जब आफत आती है तो बातों करते हैं, फिर दूसरे ही लम्हे फिर ख्याल आया, क्योंकि बहुत खूबसूरत हैं आप। एक बार, दो बार, तीन बार इरादा करता है तो बर्बाद हो जाता है, चल हो जाता है, चारों खाने में पूरा हाथ। पैराप्लीजिया एक होता है जो एक साइड, पैराप्लीजिया डॉक्टर लोग अगर होंगे, अगर गलत है तो आप लोग मुझे बता दीजिए, बात पैराप्लीजिया, चारों दो हाथ दो पांव सब खत्म, सकता है इधर पड़ जाना। तो ये तो तीसरे बार आपने कहा किसने, हजरते हजार बार भी तू कोशिश कर ले तो तू नहीं हो सकता, क्यों कि मुझे निस्बत इब्राहिम से है, इब्राहिम से निस्बत है, खलीलुल्लाह से जिसको निस्बत है शैतान उस पर गालिब नहीं आ सकता, हबीबुल्लाह से अगर निस्बत है तो तुझ पे शैतान के, अरे निस्बत रखने वाले तेरी निस्बत को खबी कर ले, फिर देख के निस्बत क्या काम करती है। तो खैर उसने कहा कि अब तो तौबा किए देता हूँ, तौबा तौबा तौबा, फिर कभी हम ये इरादा भी नहीं करूंगा। अम्मा जान एक ऐसा ही जात है अंदर, एक ऐसी ही जात जिसको भी मैंने बारहा मैं बुरी नजर से जब भी देखा हालत बिगड़ती गई,
उसको भी मैं हाथ लगा नहीं सका, जाओ ये भी तुम ले जाओ। वो कौन थी? हजरत हाजरा। ठाके अब शुक्र अदा कर रही हैं, आ हा हा हा, जो नबी वाली है उसको कौन देख सकता है? नबी से जिसको निस्बत होती शादी नहीं करता। अल्लाह फरमाता है कुरान में कि नबी की बीवियों से तुम शादी मत करो, के पास बहुत बुरी बात है, अल्लाह के नजदीक बुरी बात है, वो तुम्हारे उम्महात हैं, वो तुम्हारे। तो जो नबी का होने वाला है उस पर, यहां तो बीवी वहां बीवी हो, उस पर भी नहीं चल सकता है। अगर तेरी किस्मत में मदीने वाले का गुलाम कुछ नहीं करेगा, इंशाअल्लाह कामयाब नहीं हो सकता। गुलाम है तो गुलाम बनने वाला है, कामयाब नहीं हो सकता हो, याद रखो। तो खैर अर्ज़ कर रहा था तो हजरत हाजरा मिनी जो है को तोहफा है। खैर आप निकल गए वहां से आए तो हजरत इस्माइल इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र जो है कितने साल? अब ये वाकया देते हैं, हम रुक के सोचिए, ये एक साल, आज कोई कह रहे थे दो साल से बच्चा नहीं हुआ, वो बोले ये एक साल से बच्चा नहीं हुआ, मतलब भला हुआ वहां तक तो बोलो, अब बोलेंगे छह महीने में बच्चा नहीं हुआ तो अब कहां से बच्चा लाएंगे? शादी होगी छह महीने में बच्चा हो जाए, तमीम साहब बोले तीन महीने में बच्चा, ये कहां से लाएंगे? क्या गाप गाय डाल दी? नहीं, नौ महीने तो होंगे, नौ महीने कुछ दिन तो हो जाएंगे ना। तो जवाब क्या? ज्यादा हो जाए कितनी तकलीफ होती है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सौ बरस पार कर चुके थे, अब बताओ क्या रोते होंगे, क्या तड़पते होंगे, कहां से रोते तड़पते जी? जो जिसको उनसे वास्ता होता उनकी खिस्मत में रोना तड़पना नहीं होता। बुजुर्गों ने फरमाया आजमाइश जो होती है अल्लाह वालों को आजमाइश भी नहीं होती। बाजों ने कहा आजमाइश भी उनको जो है आजमाइश नहीं होती। क्यों? कि इस आजमाइश में मौला का सामना रहता, इस आजमाइश में वो मिलने वाले रहते तो तकलीफ नहीं होती इस आजमाइश से। आजमाइश होती है, आजमाइश में तकलीफ नहीं होती। अब्बा फरमाते हैं मुसीबत भी तुम्हारी राह की राहत ही होती है, मुसीबत भी तुम्हारी राह की राहत ही होती। अपनी महबूब तरीन चीज अगर कोई रास्ते में तकलीफें आती हैं, सोबतें होती हैं, मगर उसको परवाह नहीं करता कि ये मिलने वाला है, ये मिलने वाला है, तो वो मिलने वाला है तो तकलीफ तकलीफ नहीं होती, सब राहत में। तो खैर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम 100 बरस के बाद हुआ, उसके हुक्म होता है इस बच्चे को छोड़ाओ, ले जाते हैं किसको? अपनी बीवी को और अपने बच्चे को मैदान में छोड़ जाते हैं। कहते हैं रब्बी इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती, पालने वाले मौला मौला मेरी ज़ुर्रियत को, किसको? तेरे घर के पास छोड़ रहा हूं, तेरे बंदी को नहीं। मौला तुम उससे राजी हो जा मौला, ये नहीं, ये कुर्बानी मेरी कबूल कर मेरे मौला। कैसी कैसी कुर्बानी है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या नारे नमरूद की कुर्बानी बचा लिया उसने, और वही इब्राहिम मौला आज ये कुर्बानी दे रहा है बच्चे को, अपनी बीवी को। ये विवाद ही गैरी थी जरा, मैं तेरे घर का साया देखा मैं मौला, जब ये है तो यहां जो है आफत नहीं राहत ही राहत होगी। इन द बैती कल मुहर्रम, तेरे घर के पास में जो है अपने बच्चों को छोड़ दिया, चले गए, बचपन हुआ गुजरा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अम्मा जान
कुछ ऊन से जो है कुछ बुनती थी, बेचती थी, बच्चे को पाला, बड़े हो गए, शादी हुई, फिर वो एक शादी, वाकया तवील है, वक्त कम है, इसलिए सोचा कि आज आधा घंटा पहले बैठ जाएं। खैर जो भी है, तो इसके बाद वक्त हुआ, गुज़र गया, तो हुक्म हो रहा है मौला का, कौन 100 साल के बाद पैदा होने वाला बच्चा। और उसके बाद हज़रत इसहाक़ अलैहि सलाम हो गए, सब हो गए, 13 बरस तक नहीं हुए बच्चा, बोलो तब तक नहीं, समझ में आ। तो हज़रत इब्राहिम इस्माइल अलैहि सलाम, ये आयतें पढ़ने के बाद, कुरान मजीद पढ़ने के बाद, तारीख़ इस्लाम पढ़ने के बाद, खुदा का शुक्र अदा करना और नबी के जो है आगे जो है एहसान मंद होकर जो है सर झुका देना, सारा मामला इसी कुंभे का दिखता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक जब देखा जाता है, तो इनके इन्होंने ये नहीं चाहा कि हमारे गुलामों पर किसी और का एहसान हो। गरीब और सादा और रंगी है दास्तान हरम, निहायत उसकी हुसैन, इब्तेदा है इस्माइल। अरे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जो इब्तेदा की, जो शुरुआत की, आपने कहा कि ये और बाहर वाला ना करे बल्कि मेरा बच्चा ही करे। हुसैन आ, तो इस काम को पूरा कर, बाप जो काम करता है बेटा ही उसको पूरा करता है, किसी और का एहसान ना हो, किसी और का एहसान ना हो। दीन पर अगर है, किसका एहसान है? खानदान का एहसान, नबी के दादा का एहसान, नबी के नवासे का एहसान, इसके सिवा कुछ और नहीं दिखता है। इस्लाम क्या गरीब और सादा और रंगी, निहायत उसकी इब्तिदा है इस्माइल। तो हजरत के काबिल में कुर्बानी देते हैं तो हम सोचते हैं 8 में मिल जाएगा बकरा, अमी मंसारी आंसे पकड़ मुर्गे काट डालेंगे, मुर्गे मत काटो, अगर पैसे नहीं है तो मेरे आका ने फरमाया अपने बाल तरसवा लो। एक गरीब आके कहता है कि आका बकरी को पैसे नहीं है, क्या भीख मांग के कुछ कर दूं? नहीं, हजामत करा ले, हजामत कर ले, सवाब मिल जाएगा कुर्बानी का। बकरे से बिगड़ी बनती नहीं रे, उनके लब हलने से बिगड़ी बनती है। कुर्बानी को तू बकरे पर मजबूर हो गया कि इसी से कुर्बानी होती है? नहीं नहीं, वमार सलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। मैं प्यारे, हमने तुमको सबके लिए रहमत बना के भेजा। मालदार तो कुर्बानी दे के कुछ हो जाता है, वो कहता है कि मैंने कुर्बानी दे दी। तेरा गुलाम अगर फकीर है तो क्या वो महरूम होगा? खुदा की कसम नहीं होगा। बोल दे महबूब, आका ने कहा कि हजामत कर लो, नाखून तरसवा लो, नमाज पढ़ के आके तुम अच्छे बन जाओ, कुर्बानी का सवाल। तो खैर अर्ज कर रहा था, हजरतें हम सोचते हैं कि 8 रुपए का बकरा, 4 रुपए आधा पौना बकरा रास्ते में चल जाएगा, कर देंगे कुर्बानी। कहा कि नहीं, यहाँ क्या है मामला? वलम्मा बलगा मा हुस्साया, जब वो काबिल हो गया, बच्चे को नहीं काटा, हाँ कौदक को नहीं काटा, लड़के को नहीं काटा, अरे वो हाथ बटाने के काबिल हो गया, साथ साथ चलने के काबिल हो गया, अपने जिम्मेदारी में हिस्सादार बनने के काबिल हो गया, ऐसे वक्त पे कहा माँ उसाय खालाया बुनैया, और कैसे हो गया? क्या जी बोलते, मैं काट दूंगा? नहीं, बुनैया बोलते हुए ये बात बोलना बहुत बड़ी बात है, या इबनी बोल सकते नहीं, या बुनैया, या बुनैया, अरे मेरे बेटे या ला तख्सुस रुयाक, वो अपने प्यारे बेटे को कहते हैं, कौन? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, ऐ मेरे प्यारे बेटे, ऐ मेरी जान, ऐ मेरे लाड़ीले, ला तख्सुस रुयाक, अपना ख्वाब मत बताओ। हालांकि दूसरे बेटे भी थे मगर ये बहुत प्यारा बेटा था, तो प्यार की जबान से बात करते हैं, ला तख्सुस रुयाक, ये ख्वाब मत बता किसी और को। फिर यहां फरमाते हैं बच्चों से मोहब्बत रखना सिखा।
शैतान बच्चों से मोहब्बत करना सिखाता है। अरे तरबियत के लिए करो, अंबिया बोल रहे हैं। नूह अलैहिस्सलाम भी कहे या बुनैया, ए मेरे बेटे बैठ जा मेरे, आजा आजा। तो फिर कहा मौला मेरा बेटा था ना? नहीं, वो तुम्हारा वो सालिहीन में से नहीं था, लैसा मिन अहलिक, तेरे अहल में से नहीं था वो। वो तुम्हारा अगर होता तो हम बचा लेते थे उसको। तो खैर अर्ज़ कर रहा था, बुनैया या बुनैया, ऐ मेरे प्यारे बेटे, अल्लाह क्या अंदाज होगा, वो क्या अंदाज होगा। याद रखो, इबारत कुरान पाक की या कोई इबारत पढ़ने से एक असर होता है, सुनने से एक असर होता है, दिल के सुनने से एक असर होता है। ज़रा महसूस करो कि क्या वक्त होगा वो, जवान बेटे को बाप कहे या बुनैया, ऐ मेरे प्यारे बेटे बेटे सलाम, उनकी मोहब्बत में उस वहां पे मजबूत गालिब है आप पे, इस्तेमाल करता, अल्लाह मुझे माफ करे। मैं यहां ये बताना चार, उनकी मोहब्बत कैसा गालिब है, अल्लाह मोहब्बत डाल दिया तो गालिब हुई, तो क्या उसे मगलूब रखेंगे? जब अल्लाह ही मगालिब करना चाहे तो उसको मगलूब क्या करेंगे। मेरे आखान ने मस्जिद में आप जो आ रहे थे सिगर सिनी से जो है पैर जमीन पे नहीं पड़ रहे, और कहा कि सदकल्लाह इमाम वादुकुम फितना, हजरत हुसैन को गोद में बिठाते हैं और कहा कि सच कहा मेरे कहने वाले मेरे मालिक ने कि जो है औलाद और माल जो है आजमाइश है। वाकई मोहब्बत होती है, मोहब्बत होती है। तो खैर से कर रहा था, क्या या बुनैया, ऐ मेरे प्यारे बेटे, उनके क्या बोला, चॉकलेट खा बोल रही, या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम। हुआ ये कि आठवें दिन आपने कुर्बानी दी, कुर्बानी कहा कि नहीं कबूल, बेटे को दूसरे दिन देखा, फिर वही मामला, कुर्बानी दी और दौलत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पास दौलत बहुत थी, 5,000 बकरियों के रेवड़ थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पास, 5,000 बकरियों के रेवड़, रेवड़ बोलते हैं एक एक 100-100, 200-200 बकरी का एक गुंबल, गुंबल बोलते नहीं तमिल में, तो 5,000 झुंड थे बकरियों के। हाँ, मंदई आई आया और मंदई किसके, बकरों के, और उस पर कुत्ते होते थे उसके मुहाफिज नाई हिफाजत, उनके गले में सोने के जंजीर होते थे, पट्टे होते थे, समझ में आया। गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला कैसा चुनने के बंदी है, पूछता है कौन है, बेवकूफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत रे, मेरे आका बोलते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत पे अमल करो। तो इन्हें बोल रहा कैसा उन्होंने चुनने के बन लिए, काय को बने, खुद के वास्ते नहीं बने, उनके वास्ते बने। खैर, तो अर्ज़े कर रहा था, बात करा तो पहले सोच के कर, बेवकूफ़ की बात नहीं करना, समझना। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इतना रखने के बावजूद ने कहा क्या इन्हें तेरा खलील है, ये दौलत में मस्त है, ऐसा है जाओ मेरा नाम तो ले लो, या रहमान या रहीम, मौला अल्लाह को याद कर रहा है फरिश्ता आगे। अच्छा देवरा ने कौन कौन पुकारा, कौन पुकारा, तो बोला मैं पुकारा, ए ले ये आधा मेरे बकरे जो है ना 2,500 ले ले, देखे जा। तो फिर ठहरा इब्राहिम साहब, फिर जो मौला मौला सांसें गुजर रही है, फिर क्या भूख है, देखो तुम मुरीद लोग जिक्र करो हम सो जाओ। नहीं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या कि सांस जो है अल्लाह की याद से खाली नहीं है, आपका यह मामला है। नहीं नहीं मंजूर साहब अब तो ले गए, जाके पड़ गए सो गए। नहीं नहीं नहीं, आप फरमाते हैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या तलब है, देखिए कि आधा आधा रेवड़ हो गया, फिर से एक बार कह दे मौला मौला कह दे,
मौला मौला कह दे तो वो कहता है क्या क्या देगा तू मुझको, ये आधा रेवड़ भी ले ले, बस मौला मौला कह दे, अल्लाह अल्लाह सुनने के लिए सब कुछ उठा दे। हज़रत इब्राहिम सलाम, तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे से कहते हैं, या बुनैया, ऐ मेरे प्यारे बेटे, 3 दिन कुर्बानी दी, देखा कि बेटे को ज़बह कर रहे हैं, बेटे को ज़बह कर रहे हैं, बेटे को ज़बह कर रहे हैं। इन्नी अरा फिल मनाम, मैं ख्वाब में देखता हूँ, क्या मैं देखता हूँ, ख्वाब में। हमारा ख्वाब और अंबिया के ख्वाब में बहुत फ़र्क है, वो बिल्कुल वही जैसा ख्वाब, समझ में आया। मगर ख्वाब बोले तो आज क्या बोलेंगे, ख्वाब में इतना देखे, ताबीर पूछो कुंती भी काबिल आदमी से, तमीम अंसारी साहब से, तमीम साहब बोले वो अलग ख्वाब, समझ में आया। तमीम अंसारी तुम खिला रहे हैं, ख्वाब की ताबीर बोलो, माशाल्लाह देखो बग़ैर खिलाए के मौला डालें, ख्वाब में बदल डाले। ताबीर भी जो है ना, अगर कुछ बुरा ख्वाब आप देख लें, अच्छा ख्वाब देखें, शुक्र अदा करो अल्लाह का, बुरा ख्वाब किसी से मत बोलो, किसी से मत बोलो। और याद रखो, अक्सर लोग परेशान होते हैं, ये ख्वाब देख दिए, वो ख्वाब देख दिए, ख्वाब उदास हो गए, कोई आके मार रहा है, परेशान हो गया, क्या मार देगा तुझको, बोलना नहीं है ख्वाब किसी से। अगर बोलना है तो कोई अपना ज़्यादा हमदर्द जो है काबिल आदमी उसको सुनाओ, वरना मेरे आखा ने कहा जिस करवट तू सो रहा है उसकी दूसरी करवट हो जा, सीधे हाथ तरफ सो रहा है तो उल्टे हाथ तरफ मुड़ जा और इधर थुत्कार दे, थू थू थू, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बस फ्यूज़ निकल गया उसका, क्या बोलते हैं बाम को ये निकाल देना, क्या बोलते हैं जी इंग्लिश में, डिफ्यूज, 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 इसे जो फ्यूज डालने वाला डिफ्यूज, उसका इसका पावर इतना, उसी आका ने कहा कि ऐसा कर दो उसका खत्म हो, अब रोना किस बात का है, कितना परेशान ख्वाब क्यों ना आ जाए। मेरे आका ने कहा तुम बोलने से माने, तुम बोलने से ये भी माने, समझ में आया। तो खैर अर्ज कर ख्वाब में देख, बात जब आई तो बात नहीं होगी, ख्वाब एक बात मालूम हो जाए, तो ख्वाब के ताल्लुक से परेशान नहीं होना, जो भी उसके हाथ में है, ख्वाब में है, हाँ हाँ सब कुछ है, ख्याल जनाब में क्या है, मेरे उनके पास क्या है, मौला से भीख मांगी है, अल्लाह अला कुल्ली मौला, हालत बिगड़ी है बना दे मेरे मौला, नहीं नहीं ये होगा क्या, उससे वो खजाए मुबरम है, मुबद्दल है, तुम जरूरत नहीं, तुम भीख मांगो, हाँ नहीं होने वाली चीजें मत मांगो, रात है सुबह आ जाओ, ऐसी बात नहीं, बिगड़ी हालत बिगड़ी हुई है जो है, मौला बना तू, बना मुझे बना बना बना, तू ये मत देख ये बीमारी आ गई जाएगी कैसा, नहीं, जब कोई लाइलाज बीमारी के लिए लोग दुआ करते हैं तो वसवसा डालता है शैतान, ये बीमारी तो जाएगी नहीं ना, मगर फौरन आवाज़ आती है, अरे किससे नहीं जाएगी, दवा से नहीं जाएगी, अरे खुदा से कैसे नहीं जाएगी, समझ में आया। और मेरे मौला में क्या कुदरत नहीं है, अब्बा फरमाते थे हमेशा, मियाँ सबको सांस तक आस है, सांस जब तक चलती है ना तब आस, आस हमको बाद भी आस, समझ में आया। गौसे आजम के पास रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास मर गया है, कहा गौसे आजम मर गया, मर गया तो मर गया, अब क्या करें, इसी वास्ते तुम्हारी चौकी आई, मुर्दे को जिंदा उठाइए, हाँ हाँ खाली जाने वाली नहीं मैं। तो खैर अर्ज कर रहा था, तो मैं राफिल मनाम, मैं मनाम में देख रहा हूँ क्या, अन्नी अजबहू का, इन्नी अन्नी अजबहू का फंजुर माजा तरा, हाँ कैसे नेमत ने कैसे हिस्सेदार बना रहे हैं, हुक्म हो गया काट देना था, नहीं मेरे बच्चे को मैं खाली रख दूं, नहीं मालूम है नहीं बच्चा अगर मुँह गया, मेरा बच्चा मुड़ने वाला वो मेरा बच्चा है, मैंने बहुत बार इसको आजमाया, कहा
दिया, उफ नहीं किया, बराबर मेरी जो है मेरी फरमा बरदारी करते रहे। नमाज पढ़ लेंगे, नमाज पढ़ के थोड़ी देर बैठ जाएंगे इंशाल्लाह, नमाज के बाद 5-10 मिनट बैठेंगे, फिर इसके बाद